स्वागत है आपका। हेलो। हाँ हेलो। क्या नाम है? जी रघुराज प्रसाद। कहाँ से बात कर रहे हैं? लखनऊ उत्तर प्रदेश से। आपका सवाल क्या है? हमारा सवाल ये है बलगम वगैरह बहुत बनता है। हमने दवा मंगाई थी, 27 जनवरी को दवा आ गई है, माजून आर केयर। लेकिन हकीम साहब से बात करा दीजिए। कर लीजिए। जी मैं सुन रहा हूँ आपकी बात। हाँ जी नमस्कार सर। जय हिंद। बताइए क्या शिकायत है? हाँ, कि मेरी उम्र 74 साल है और खांसी, बलगम, श्वास रोग, हार्निया राइट साइड, और ये जो है बचपन से लगभग चलता चला आ रहा है। 1972 से श्वास रोग हो गया है, तो बहुत ज्यादा दिक्कत होती है अब इसकी वजह से। और दूसरी चीज ये है कि कोई भी खुशबू बदबू जो है वो भी नहीं आती, मुझे महसूस होती है। ठीक है। और क्या नाम है, ये बहुत परेशान हम इस समय है, रात को सो नहीं पाते हैं। दवा तो आपकी आई है और मैं दवा को चालू कर दिया हूँ, सुबह शाम खा रहा हूँ। ठीक है जी। हाँ देखिए अभी आई है आपकी दवा और इसे लेते रहें। देखिए जो दवा आपको डॉक्टर दे रहे हैं वो ज़रूर लेते रहना। आप बहुत पुराने मरीज़ हैं, 1972 के मरीज़ हैं, तो आप सिर्फ इस दवा पर निर्भर ना रहें। ये आपकी मददगार दवा है, उस दवा को मदद करेगी और आपके बलगम बनने में कमी करेगी और फेफड़ों की सफाई करती है ये। लेकिन बहुत जल्दी ना करें। अभी जनवरी में ही आपकी दवा आई है और 27 जनवरी, तो अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए, और कम से कम लगातार 5-7 महीना आप इसे इस्तेमाल करें और फ़ायदा आप शेयर करते रहें। हमसे बात नहीं भी हो तो हमारे डॉक्टर जिनसे आपने दवा ली है उनका नंबर भी आपके पास होगा, आप उनसे लगातार कांटेक्ट रहें और 5 बार गर्म पानी ज़रूर पिया करें। ठंडी और खट्टी चीज़ें बंद कर दें तो आपको बहुत राहत होना मुमकिन है। जी।